आज बाजवा ने खुद एतराफ़ कर लिया है और उसने कहा है कि इमरान खान अगर मज़ीद वज़ीर आज़म रहते तो मुल्क ना रहता। तहरीक इंसाफ मुल्क के लिए ख़तरनाक थी। यही बाजवा कहता था और यही फ़ौज कहती थी कि हम न्यूट्रल हैं, हमने कोई इमरान खान की हुकूमत नहीं हटाई, हमने कोई सैफर मैफर नहीं आया। यानी कि आज वही बाजवा खुद कह रहा है कि इमरान खान की हुकूमत जो है ना मुल्क के लिए ख़तरनाक थी। तो क्या अब बाजवा के ऊपर आर्टिकल 6 लगेगा? क्या अब इदारे इसे पकड़कर इसे जेल में डालेंगे?